दुबई एयर शो 2025 के दौरान भारतीय वायुसेना के स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान तेजस के दुर्घटनाग्रस्त होने की खबर एक गंभीर और दुखद घटना है। यह हादसा शुक्रवार 21 नवंबर 2025 को दुबई एयर शो के दौरान अल मख्तूम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर हुआ। यह दुर्घटना स्थानीय समय अनुसार दोपहर करीब 2 बजे हुआ। जब विमान हवाई प्रदर्शन कर रहा था, भारतीय वायुसेना ने पुष्टि की है कि इस दुर्घटना में पायलट शहीद हो गए हैं। वायुसेना ने जान के नुकसान पर गहरा दुख व्यक्त किया है। वीडियो और प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार करतब दिखाते समय जेट अचानक नीचे की ओर झुका और जमीन से टकरा गया, जिसके बाद घटनास्थल से काले धुएं का गुब्बार उठा और विमान आग का गोला बन गया। भारतीय वायुसेना ने दुर्घटना के कारणों का पता लगाने के लिए एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के गठन का आदेश दिया है। तेजस भारत का पहला स्वदेशी लड़ाकू विमान है। यह 4.5वीं पीढ़ी का सिंगल सीट सिंगल इंजन मल्टी रोल लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और एडीए ने विकसित किया है। भारतीय वायुसेना ने इस दुखद घड़ी में शहीद पायलट के परिवार के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है।